جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اليد العليا خير من اليد السفلى أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. محترم ناظرین اکرام، میسج میڈیا کی طرف سے 63 روزہ تعلیمات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ چلایا جا رہا ہے، اور اس سلسلے کے تحت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس کے مختلف گوشوں اور مختلف عنوانوں کو سامنے رکھ کر مختلف علماء سے بیانات کروائے جا رہے ہیں، اور اسی سلسلے اور اسی سیریز کی ایک کڑی اور ایک حصہ یہ ہے اور آج کی نشست ہے. آج کی نشست میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک تعلیم مانگنے سے متعلق، یعنی سوال کرنے سے متعلق کیا رہی، اس پہ روشنی ڈالی جائے گی. سوال کرنا اور مانگنا، چاہے وہ اشیاء کی قبیل سے ہوں، کوئی چیز مانگنا ہو یا کوئی مدد مانگنی ہو، پیسے مانگنا ہو، کپڑے مانگنا ہو یا کوئی اور چیز، تو اس سے متعلق نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کیا تعلیم ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس سلسلے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے، دنیا میں جب انسان پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ اپنا رزق بھی وہ ساتھ لاتا ہے، اور اللہ رب العزت نے ہر انسان کا، ہر جاندار کا رزق اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے لیا ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. دنیا میں جتنے بھی ہیں چرین پرین، جتنے بھی جاندار، جان والی چیزیں ہیں، چاہے وہ رینگنے والی ہوں یا اڑنے والی ہوں یا پانی میں رہنے والی ہوں یا زمین پہ خشکی پہ رہنے والی ہوں، ساری چیزوں کا رزق اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے کر لیا ہے. اللہ اس کا ذمہ دار ہے، وہ سب کو کھلائے گا. سمندر میں مچھلیوں کو کھلاتا ہے، خشکی پہ انسانوں اور جانوروں کو کھلاتا ہے، اڑنے والے پرندوں کو کھلاتا ہے، ایسی ایسی جگہوں پہ بھی کھلاتا ہے جہاں کوئی پہنچ نہیں سکتا. ہر ایک کو روزی مل رہی ہے، کیڑے مکوڑوں کو بھی روزی مل رہی ہے، بڑے بڑے جانوروں کو بھی روزی مل رہی ہے، انسانوں کو بھی مل رہی ہے، عقل مندوں کو بھی روزی مل رہی ہے، اور جو بیوقوف ہیں یا پاگل ہیں، جن کی عقل بالکل ختم ہو چکی ہے، ان کو بھی اللہ روزی دے رہے ہیں. تو روزی کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر کر لیا ہے، اپنے ذمے لے لیا ہے. انسان کے بس میں روزی حاصل کرنا نہیں ہے، اس کو اتنا ہی ملتا ہے جتنا اس کے مقدر میں ہے. وہ مقدر سے ایک رتی بھی زیادہ نہیں لے سکتا، اور اس کے مقدر میں اللہ نے جتنا لکھ دیا ہے وہ مرنے سے پہلے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے حاصل کر کے رہے گا، اس کو مل کے رہے گا. اللہ رب العزت نے روزی اپنے ذمے میں ضرور لی، لیکن روزی لینے کے ساتھ ساتھ، اپنے ذمے لینے کے ساتھ ساتھ،
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों को तलाश करने का हुक्म दिया। जैसे दूसरे जानवर हैं, इंसानों से हटकर दूसरे जानदार हैं, जंगलों में रहने वाले जानवर हैं, उड़ने वाले परिंदे हैं, इन परिंदों को अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी सलाहियत दी कि वो अपने रोज़ी को जमा कर सकें। उन्हें अल्लाह ताला ने पर दिए, उन्हें अपनी रोज़ी को तलाश करने का सलीका दिया, उन्हें इतनी अक़ल दी, इतनी समझ दी। अगर शेर के सामने अगर कोई सब्ज़ी रख दी जाए, कोई तरकारी रख दी जाए, तो वो कभी नहीं खाएगा। बकरी के सामने अगर गोश रख दिया जाए तो बकरी वो नहीं खाएगी, इसलिए कि अल्लाह ताला ने उनको इतनी अक़ल दी है, इतनी समझ दी है कि उनकी रोज़ी क्या है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। यहाँ तक कि कुछ जानवर ऐसे हैं जो झूठा पानी तक भी नहीं पीते, उनको अल्लाह ताला ने इतनी समझ दी, वो सूंघ कर पहचान लेते हैं कि ये चीज़ खाने की है या खाने की नहीं है। ये अल्लाह ताला का निज़ाम। हालांकि उनकी रोज़ी भी अल्लाह के ज़िम्मे है, लेकिन ज़िम्मा होने के साथ साथ अल्लाह ताला ने उनकी ज़िम्मेदारी लेने के साथ साथ उनको समझ इसलिए दी, उनको हाथ पैर इसलिए दिए, उनको पर इसलिए दिए कि वो अपनी रोज़ी को तलाश कर सकें। बच्चा परिंदे का छोटा सा चूज़ा उसके घोंसले में होता है, तो उसकी माँ को अल्लाह ताला ने इतनी समझ दी कि वो छोटे चूज़े के लिए, छोटे बच्चे के लिए वो उसी कदर रोज़ी तलाश करता है जो उसके हजम के काबिल हो। बड़ी बड़ी चीज़ें वो अपने बच्चों को नहीं खिलाती। चील अपने बच्चों को छोटे छोटे गोश के टुकड़े खिलाती है, और कबूतर अपने चूज़ों को, अपने बच्चों को अपनी चोंच में घोल कर, दाना घोल कर उसको चबा कर अपने बच्चों के चोंच में डालता है। ये सारा सलीका अल्लाह तबारक व ताला ने दिया है। तो रोज़ी का ज़िम्मा लेने का ये मतलब नहीं है कि जहाँ बैठो अल्लाह रोज़ी दे देगा, कुछ ना करो अल्लाह रोज़ी दे देगा, बैठे जगह रोज़ी मिल जाएगी, ये मतलब नहीं है। तवक्कुल अल्लाह पे करेंगे, भरोसा अल्लाह पे करेंगे, लेकिन मेहनत मजदूरी साथ में ज़रूर की जाएगी, जैसे जानवर करते हैं। जानवर भी अगर मेहनत मजदूरी नहीं करेगा, यानी हाथ पैर हरकत नहीं करेगा, तो उसे रोज़ी मिलना मुश्किल है। एक शेर है, एक बबर है, जंगल में चीता रहता है, वो शिकार करने का सलीका सीखता है अपने माँ से, अपने बाप से वो सीखता है, और सीखने के बाद कि शिकार पे कैसे झपट पड़ना है, उसको कैसे हासिल करना है, वो सारा जानता है, तब जाके उसको रोज़ी मिलती। कहाँ उसे दबे पाँव चलना है, कहाँ उसे झपटना है, और कैसे छुप के बैठना है, ये सारी उसकी रोज़ी के लिए मेहनत है, मजदूरी है जो वो करता है। अगर एक जगह शेर बैठ जाए तो उसे कोई रोज़ी नहीं मिलेगी, सामने शिकार फिरते रहेंगे, शिकार आता भी रहेगा, चला भी जाएगा, लेकिन उसको रोज़ी हासिल नहीं होगी। तो अल्लाह ताला ने जानवरों के अंदर भी ये सिफत रखी है कि रोज़ी को ख़ुद तलाश करें। रोज़ी के मौक़े अल्लाह ताला फराहम करते हैं, बल्कि सिर्फ जानवरों के लिए, इंसानों के लिए नहीं, बल्कि रब कहते ही उसको हैं कि जो किसी चीज़ को पैदा करे और उस चीज़ को बाकी रखने का, बाकी रहने का सामान भी मुहैया करे। किसी चीज़ को बाकी रखने के लिए, बाकी रहने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती। मसलन आदमी आज खाना बनाता है, इंसान खाना बनाता है, उसको ज़्यादा दिन तक रखने के लिए उसको फ्रीज कर देता है, डीफ्रीज कर देता है, उसको ठंडक में रखता है, वो ज़्यादा दिन रहती है। तो ये इंसान के जहन में अल्लाह ताला ने बात डाली कि भाई इसको ठंडी जगह में रखो तो ये ज़्यादा दिन रहेगा। ऐसे ही अल्लाह ताला ने बहुत सी चीज़ों की हिफाजत के लिए सामान मुहैया किए हैं, मौाक़े मुहैया किए हैं। मसलन सब्ज़ी है, दरख्त है, और हरे पत्ते वगैरह सारी चीज़ें, इसको बाकी रहने के लिए पानी की ज़रूरत, तो अल्लाह ताला ने ज़मीन में पानी मुहैया कर दिया जिसके ज़रिए वो ग़िज़ा लेते हैं और बरकरार रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने बताना ये है कि अल्लाह ताला ने इंसानों की बका के लिए और इंसानों को बाकी रहने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें दुनिया में बिखेर दी, दुनिया में पैदा फरमा दी। अब बंदे का काम यह है कि उन चीज़ों को तलाश करे, उन चीज़ों के पास जाए
اور معلوم کرے، خود کی عقل استعمال کرے کہ یہ میرے لیے مفید ہے یا مفید نہیں ہے، مضر ہے، کیا ہے، یہ استعمال عقل سے اس فیصلہ کرے، پھر اس کے بعد کمائے، روزی حاصل کرے، محنت مزدوری کرے، ایک دوسرے کو اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا اس دنیا کے اندر، مالدار غریبوں کے محتاج ہیں، غریب مالداروں کے محتاج ہیں، مزدور ایک گتے دار کے محتاج ہیں اور ایک گتے دار مزدوروں کا محتاج ہے، کہ اس کے بغیر دنیا کا نظام ہی نہیں چل سکتا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا اور روزی کے لیے یہ فیصلہ فرمایا کہ روزی تو ہم دیں گے، روزی دینا ہمارا کام ہے، ہم نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے کہ تم کتنا کماؤ گے، کتنا کھاؤ گے، کہاں جیو گے، کتنے دن جیو گے، یہ ہم نے لکھ دیا ہے، لیکن روزی کا تلاش کرنا تمہارے ذمے ہے، تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اٹھو جاؤ، ہاتھ پیر مارو، حرکت کرو، صحیح طریقے سے، حلال طریقے سے روزی کماؤ، خود کا پیٹ بھی بھرو اور اپنے ماتحت جو ہیں، اپنے بچے ہیں، بیوی ہیں، ان کا بھی پیٹ بھرو، جو کمزور اور غریب ہیں ان کا بھی پیٹ بھرو، اور جو مفلس ہیں اور جو بیچارے غریب جو کما نہیں سکتے، معذور ہیں، ان کی بھی خاطرداری کرو، ان کی بھی تیمارداری کرو، اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا ہے۔ سورہ جمعہ میں اللہ رب العزت نے جہاں نماز کا حکم فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی الی الصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ، کہ جب اذان ہو جائے تو تم چلو اللہ کی طرف، نماز کی طرف، سارے کام کاج چھوڑ دو، اور جب نماز تم ادا کر لو، فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، کہ جب تم نماز ادا کر لو، تم نے اللہ کا شکر بجا لا لیا، اللہ کے سامنے تم سجدہ ریز ہو گئے، سجدے اپنے سر کو جھکا لیا، تو اب اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ تمہارا کام یہ نہیں ہے کہ تم مسجد میں بیٹھے رہو، مستقل ایک جگہ بیٹھے رہو اور تم بازار میں مت نکلو، یہ تمہارا کام نہیں، اب جاؤ بازار، فانتشروا فی الارض، گھومو، روزی کی تلاش میں نکلو، اگر تمہیں دوسرے ملک جانا پڑتا ہے جاؤ، یا کہیں اور جانا پڑتا ہے جاؤ، جو تم کر سکتے ہو حلال طریقے سے کرو، وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کے رزق کو تلاش کرو، یہاں فضل روزی کے معنی میں، اللہ کا فضل تلاش کرو یعنی روزی کو تلاش کرو، اب روزی تلاش کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے بندوں کو، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی یہی تعلیم دی ہے، امت کو یہی سکھایا ہے کہ دیکھو تمہارا کام یہ ہے کہ تم روزی تلاش کرو، خود ہاتھ پیر مارو، ہاتھ حرکت کرو، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر یہ ہے کہ تم محنت مزدوری کر کے روزی حاصل کرو۔ تو یہ روزی کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لے رکھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ حکم دیا ہے کہ روزی تلاش کرنا تمہارا کام ہے، اور روزی کو حاصل کرنا، اس کے لیے ہاتھ پیر مارنا، اور اس کے لیے تم کیا کر سکتے ہو، کہ کیا تدبیریں اختیار کر سکتے ہو، یہ ساری چیزیں تمہیں کرنا پڑے گا۔ صحابہ کی زندگی میں، نبی کی زندگی میں ایسے بہت سے واقعات ملتے ہیں، ایسے بہت سے حالات بتاتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس چیز کو کتنی اہمیت دی، تجارت کو کتنی اہمیت دی۔ تجارت اللہ کے نبی خود فرمایا کرتے تھے، آپ کی ساری زندگی، جب آپ کی نبوت کا اعلان نہیں ہوا، آپ ابھی نبی نہیں بنائے گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا مال لے کر کبھی ملک شام جا رہے ہیں، کبھی کسی دوسری طرف جا رہے ہیں، تجارت کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، اور بالکل سچائی کے مطابق، سچائی کی بنیاد پر اور امانت اور دیانت کی بنیاد پر، ایک پیسے کا دھوکہ نہیں، ایک لفظ جھوٹ کا نہیں، اللہ کے نبی صاف ستھرے انداز میں، صحیح اور سچے انداز میں اللہ کے نبی نے تجارت کی اور حلال کمائی حاصل کی، حلال کمایا، اور حلال کمانے کو عبادت کہا، کہ کسب حلال یہ انسانی ذمہ داری کا ایک اہم فریضہ ہے، انسانی زندگی کا ایک اہم فریضہ، اہم ذمہ داری ہے جو اللہ کے نبی نے امت کو سکھائی۔ لیکن اگر اس کو چھوڑ کر، اس ذمہ داری کو چھوڑ کر، اس فریضے کو چھوڑ کر کوئی بندہ اگر یہ سوچتا ہے کہ میں کام نہیں کروں گا، اپنی جگہ بیٹھ کے لوگوں سے مانگ لوں گا، لوگوں سے حاصل کر لوں گا، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو منع فرمایا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث میں موجود ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا
कि अगर कोई मुसलमान, अगर कोई इंसान, अगर कोई बंदा सवाल करता है माल जमा करने की नीयत से, लोगों से भीख मांगता है, लोगों से सवाल करता है, हाथ फैलाता है, पैसे जमा करता है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो जहन्नम के अंगारे जमा कर रहा है, वो जहन्नम के अंगारे जमा कर रहा है। वो क़यामत के रोज़ इस हालत में आएगा कि उसके चेहरे पर गोश्त का टुकड़ा तक नहीं होगा, यानी वो जलील और रुस्वा होकर अल्लाह तबारक व ताला के सामने पेश होगा क़यामत के दिन। इतनी बड़ी वईद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई। तो लोगों से सवाल करना, लोगों से भीख मांगना अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मना किया है। सिर्फ तीन आदमियों को सवाल करने की अल्लाह के नबी ने इजाज़त दी है। हज़रत क़ुबैसा रदी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्होंने इरशाद फरमाया, या रसूलल्लाह आप दुआ फरमा दीजिए कि मैंने चंद लोगों की जिम्मेदारी ली है और उसके मुतालिक मुझे कोशिश करना है, लोगों से कुछ सवाल करने हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तीन हालतों में तुम्हें सवाल की इजाज़त। पहली सूरत तो यह है सवाल की कि अगर तुम किसी की जिम्मेदारी लिए हुए हो, किसी चीज़ की जिम्मेदारी लिए हुए हो, मसलन तुम बैतुल माल की तुमने जिम्मेदारी ली, गरीबों के निज़ाम की तुमने जिम्मेदारी ली, यतीमों और मिस्कीनों को खिलाने की तुमने जिम्मेदारी ली, गरीबों और बेवाओं की मदद की तुमने जिम्मेदारी ली, या किसी मस्जिद की तामीर की तुमने जिम्मेदारी ली, या कोई और नेक काम करने की तुमने जिम्मेदारी ली, और वो जिम्मेदारी पूरा करने के लिए तुम्हारे पास पैसा नहीं है और तुम उसके लिए लोगों से तुम मांगना चाहते हो, तो तुम्हें मांगने की इजाज़त। तुम उस वक्त तुम चंदा कर सकते हो, उस वक्त तुम सवाल कर सकते हो, जैसे अल्लाह के नबी ने भी किया है। जिहाद के मौके पर सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मजमाइन के सामने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने खुद चंदा किया कि भाई जिहाद में जाना है, जिस जिस के पास जो माल हो जमा करो, लाओ अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। अल्लाह के नबी ने खुद सवाल किया। तो पहली सूरत, अगर कोई जिम्मेदारी है उसको पूरा करने के लिए और वो जिम्मेदारी खुद की नहीं, किसी और की जिम्मेदारी है और किसी और की मदद करना है और ख़ुद के पास इतने पैसे नहीं हैं, तो दूसरों के लिए अगर तुम्हें किसी दूसरी जिम्मेदारी के लिए अगर सवाल करना पड़े तो तुम्हें सवाल करने की इजाज़त। दूसरी चीज़ जो सवाल, जिसको सवाल करने की इजाज़त है, वो है ऐसा शख्स कि आफत समावी की वजह से, किसी नागहानी मुसीबत की वजह से उसकी सारी दौलत और पूंजी ख़त्म हो गई, कहीं जलजला आया, कहीं सैलाब आ गया, या कोई और सूरत हो गई, घर में आग लग गई, सिलेंडर बस्ट हो गया, या कुछ और सूरत हाल पेश आ गई, डाकुओं ने घर को लूट लिया, या कोई भी ऐसी नागहानी मुसीबत आ गई जिसकी वजह से उसका सारा पैसा, उसकी सारी दौलत, सारी पूंजी उसकी ख़त्म हो गई, अब उसके पास कुछ नहीं है, सब कुछ उसका लूट गया। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ऐसे आदमी के लिए सवाल करने की इजाज़त है, लेकिन सवाल कब तक करेगा? सवाल सिर्फ उस वक्त तक करेगा कि जब तक वो खुशहाल हो जाए, यानी ज़िंदगी गुजारने के कुछ काबिल हो जाए, तब तक उसको सवाल करने की इजाज़त है। अगर उसने सवाल कर लिया, कुछ लोग आए और उसको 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 कुछ रकम दे दी और उसके सामान का इंतज़ाम कर दिया और वो उसके रहने के लिए काफ़ी हो गया, काबिल हो गया, रह सकता है बग़ैर किसी परेशानी के, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन के लिए उसके खाने पीने का, रहने सहने का इंतज़ाम हो गया है, तो अब फिर उसको भी सवाल की इजाज़त नहीं। क्यों? इसलिए कि अब उसका इंतज़ाम हो गया है, उसके पास कुछ पैसे जमा हो गए, तो उन पैसों से वो तिजारत करे, हलाल कमाई हासिल करे, फिर वो ज़िंदगी गुजारे, उसको भी सवाल की अब इजाज़त नहीं होगी। जब तक वो खुशहाल, यानी खुशहाल से मुराद बहुत ज़्यादा जमा हो जाना नहीं, कुछ थोड़ा बहुत भी जो उसके लिए काफ़ी हो सके, उसके लिए, उसके घर के लिए उतना भी जमा हो गया है, तो बस उतने हद तक वो सवाल कर सकता है। तीसरा आदमी जिसके पास पैसे बिल्कुल नहीं हैं, खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, और एक दिन फाके का गुज़र गया, दो दिन फाके के गुज़र गए, तीन दिन फाके के गुज़र गए, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तीन दिन फाके के गुज़रने के बाद उस आदमी, वो आदमी ऐसा होना चाहिए कि महल्ले के या उस इलाके के या उसकी कौम के
जो काबिल और मोतबर आदमी है वो गवाही दें कि हाँ इसके घर में चूल्हा नहीं जल रहा है, इसके घर में फाका है, तो अब तब उस आदमी को अपना फाका ख़त्म करने के लिए सवाल करने की इजाज़त। मेरे दोस्तों, आज दुनिया में कौन है, कौन इंसान ऐसा है कि जो तीन तीन दिन फाके पे गुजार दे? अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि एक दिन का भी फाका हो जाए तो भीख मांगने की, सवाल करने की इजाज़त नहीं। अल्लाह के नबी ने यह हुक्म फरमाया, क्यों? इसलिए कि सवाल करना एक जिल्लत की चीज़ है। हाँ, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से सवाल करो, और वादा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी फरमाते हैं कि जिस बंदे को फाका हो जाए, खाने को खाना नसीब ना हो, और वो लोगों के सामने हाथ ना फैलाए, किसी के सामने हाथ दराज ना करे, भीख ना मांगे, चुपके से दो जानू बैठ कर, तन्हाई में बैठ कर, या कहीं भी बैठ कर, मुसल्ले पे बैठ कर अल्लाह के सामने हाथ फैलाए और अल्लाह से दुआ करे, दरख्वास्त करे, या अल्लाह आप जानते हैं, आपको इल्म है कि मुझ पे फाका गुजर रहा है, मेरे फाके को दूर कर दीजिए, मुझे रिस्क अता कर दी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो अल्लाह के सामने हाथ फैलाएगा उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़रूर नवाजेंगे, उसका फाका दूर हो जाएगा, अल्लाह उसके घर में रोज़ी का इंतज़ाम कर देंगे, उसके लिए साजो सामान का इंतज़ाम कर देंगे। ये अल्लाह के नबी का वादा है, अल्लाह का वादा है कि जो मुझसे मांगेगा, जो मुझसे सवाल करेगा, मैं उसको ज़रूर अता करूँगा। हाँ, कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत देने में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ताखीर तो नहीं होती, कभी नहीं होती, कभी अल्लाह के अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी पे जुल्म नहीं करते, लेकिन बसा औकात बहुत मर्तबा ऐसा होता है कि बंदे को अल्लाह ताला आजमाते हैं, अल्लाह ताला देखते हैं कि मैं इसको फाका दूंगा, मैं इसके घर में चूल्हा जलने की नौबत ना आने, चूल्हा जलने की नौबत ना आने दूंगा, या उसको कसमपुरसी में मुबतला कर दूंगा, फाके में मुबतला कर दूंगा, देखते हैं कि यह क्या करेगा। अल्लाह ताला उसको आजमाते हैं। अब वो बंदा अल्लाह के करीब होता है, अल्लाह के सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है, मांगता है अल्लाह से, तो फिर मेरे दोस्तों, जो अल्लाह सारी दुनिया के ख़जानों का मालिक है, क्या वो अल्लाह किसी अपने मांगने वाले बंदे को भूखा रखेंगे? हरगिज़ नहीं रख सकते। अल्लाह को ये बात पसंद ही नहीं है कि कोई अल्लाह का बंदा भूखा रह जाए। अल्लाह ताला काफिरों को खिला रहे हैं, अल्लाह ताला जालिमों को खिला रहे हैं, अल्लाह ताला कितने कितने बड़े बड़े जालिमों को खिला चुके हैं। कारून को अल्लाह ताला ने दौलत से नवाज दिया, फिरौन को नवाज दिया, आज इस धरती पे, इस दुनिया के अंदर कितने बड़े बड़े सरमायादार बैठे हुए हैं, जो गरीबों का निवाला छीन के बैठे हुए हैं, ठीक, लेकिन अल्लाह उनको भी खिला रहा है। और एक बंदा जो अल्लाह के सामने रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, क्या अल्लाह उसको नहीं खिलाएंगे? और अगर खिला भी देंगे तो क्या कमी हो जाएगी अल्लाह के ख़जाने में? कोई कमी होने वाली नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से दूर भागते थे, हज़रत जिब्राइल आए और कहा, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि अगर आप चाहें तो ये जो सोने का, ये उहद का पहाड़ देख रहे हो, अगर आप हुक्म फरमा दें तो ये उहद का सारा पहाड़ सोने का बना दिया जाएगा। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसको कबूल नहीं किया, उसको मंजूर नहीं किया कि नहीं, मैं फ़कीरी चाहता हूँ, यानी फ़क्र चाहता हूँ। और फ़क्र से मुराद यहाँ भीख नहीं है, फ़क्र से मुराद है यहाँ इस्तिग़ना, बेनियाजी, अल्लाह की मोहताजगी चाहता हूँ, मैं बंदों की मोहताजगी नहीं चाहता। अल्लाह के नबी ने उसको पसंद नहीं फरमाया। तो बहरहाल मेरे दोस्तों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मांगने से रोका है, सवाल करने से रोका है। एक सहाबी आए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास और उन्होंने कुछ सवाल किया। अल्लाह के नबी ने पूछा, तुम्हारे घर में कुछ है? तो उन्होंने कहा, हाँ, एक चादर है और एक प्याला है, एक चादर और एक प्याला, ये दो चीज़ें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सामने उन्होंने अर्ज़ की कि मैं कभी ज़रूरत पड़ती है वो चादर बिछा लेते हैं, कभी ओढ़ लेते हैं, कभी वही बिछा लेते हैं उसी को ओढ़ लेते हैं, और उस प्याले से कभी पानी वगैरह पी लेते हैं। ये दो चीज़ें अल्लाह के नबी ने फरमाया, जाओ उन चीज़ों को ले आओ। वो गए, वो एक प्याला और एक चादर जो थी उनके पास वो ले आए। अल्लाह के नबी ने सहाबा में ऐलान फरमाया कि है कोई इनको ख़रीदे?
کون خریدے گا ان کو؟ ایک صحابی نے کہا اے رسول اللہ میں اس کو ایک درہم میں خریدوں گا. اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کوئی جو اس کو اس سے زیادہ میں خریدے؟ تو ایک اور صحابی اٹھے اور انہوں نے کہا میں اسے دو درہم میں خریدوں گا. تو دو درہم میں اللہ کے نبی نے وہ چیزیں ان کے حوالے کر دی اور دو درہم لے لیا. پھر اس کے بعد ان صحابی سے کہا کہ جاؤ ایک درہم کا یعنی ایک درہم جو چاندی کا سکہ ہوتا تھا اس کے ذریعے فرمایا کہ جاؤ اس کے ذریعے اپنے گھر کے لیے کچھ کھانا پانی خرید لو, گھر کے لیے خرید. اور دوسرا جو درہم ہے اس دوسرے درہم سے تم بازار سے کلہاڑا لے آؤ. وہ گئے انہوں نے ایک درہم کا کچھ خریدا اور ایک درہم سے انہوں نے کلہاڑی خریدی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود اٹھے اور اپنے ہاتھ سے اس کلہاڑی کے اندر دستہ لگایا, یعنی کلہاڑی میں جو لکڑی ہوتی ہے وہ لکڑی وہ دستہ اللہ کے نبی نے خود لگایا اور فرمایا کہ جاؤ جنگل, جاؤ جنگل جا کے تم لکڑیاں کاٹ کے لانا اور بازار میں تم فروخت کرنا, اور یاد رکھو میں تمہیں 10-15 دن تک تم میرے سامنے نظر نہیں آؤ گے. وہ گئے لکڑیاں کاٹا انہوں نے, پھر اس کے بعد بازار میں لاتے رہے بیچتے رہے یہاں تک کہ وہ کچھ دن ہفتہ 10 دن انہوں نے بازار میں لکڑیاں بیچیں, اور لکڑیاں بیچنے کے بعد 10 درہم ان کے پاس کچھ جمع ہو گئے. تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اللہ کا شکر ہے کہ میں لکڑیاں بیچنے کی بدولت میرے پاس 10 درہم جمع ہو گئے. اللہ کے نبی نے فرمایا بتاؤ یہ رزق تمہارا بہتر ہے یا وہ کام جو تم مانگ کے سوال کر کے اور بھیک مانگ کے تم لوگوں سے پوچھتے ہو وہ عمل تمہارا بہتر ہے یا یہ کام بہتر ہے تمہارا؟ تو یہ کام بہتر ہے, لوگ خود عمل کرو, خود محنت کرو اور روزی تلاش کرو, روزی حاصل کرو, یہ بہتر طریقہ ہے. لوگوں کے سامنے سوال کرنا, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا یہ ذلت و رسوائی ہے, یہ اللہ رب العزت کو بھی پسند نہیں, اللہ کے نبی کو بھی پسند نہیں. اور اللہ رب العزت نے تو سخت وعید ارشاد فرمائی, سخت وعید ہے اللہ کی طرف سے کہ بھیک مانگنے والا سوال کرنے والا جہنم کے انگارے جمع کر رہا ہے. اس لیے میرے دوستو آپ یہ بات سمجھیں اور یہ بات ذہن میں بٹھا لیں کہ ہمیں کچھ ہو جائے سوال نہیں کرنا ہے, لوگوں سے مانگنا نہیں ہے. اللہ کے نبی کی تعلیم یہی ہے کہ لوگوں سے مانگنا نہیں. الید العلیا خیر من الید السفلا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے, یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. لوگوں کو دینے والے بنو, لینے والے نہ بنو, بٹو اللہ کے راستے میں جو خرچ کر سکتے ہو کرو, جو اللہ کے راستے میں نکال سکتے ہو نکالو. اللہ رب العزت اس کو پسند فرما, لیکن مانگنا اللہ رب العزت کو پسند نہیں. مسجد نبوی میں کچھ صحابہ اکرام رہا کرتے تھے, اصحاب صفہ ان کو کہا جاتا, تقریباً ان کی تعداد 400 کے قریب آتی. ان کا حال یہ تھا کہ وہ مکے سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے اور وہ اسلامی کاموں میں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات میں ہمیشہ مشغول رہتے تھے, وہاں پڑے ہوئے رہتے تھے. اللہ کے نبی کوئی حکم فرما دیں تو اس کو وہ حکم پورا کرتے, باقی اوقات وہاں پڑے رہتے تھے. کبھی جہاد میں جانا ہے, کبھی کسی سریے میں جانا ہے, اور کبھی کسی کام سے جانا ہے, بس ہمیشہ الرٹ رہنا اور تیار رہنا اور وہاں پڑے ہوئے رہنا. ان کی حالت یہ تھی کہ انہیں کھانے کے لیے کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا, وہ ایک ایک دن نہیں کئی کئی دن فاقے پہ گزارتے تھے. انہی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے, فاقے کی وجہ سے بے ہوش ہو جایا کرتے تھے لیکن کبھی لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے. اللہ رب العزت نے انہی فقراء مہاجرین کی شان میں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں آیت نازل فرمائی للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض, اللہ رب العزت نے ان کی شان بیان فرمائی کہ دیکھو, اور یہ فرمایا کہ تم جو لوگوں کو خرچ لوگوں کو دے رہے ہو یاد رکھنا خاص طور سے ایسے فقراء اور مساکین جو اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں لگائے ہوئے, اللہ کی راہ میں لگائے ہوئے ہیں, دینی کاموں میں لگائے ہوئے ہیں, قرآن پڑھنے میں لگائے ہوئے ہیں, قرآن پڑھانے میں لگائے ہوئے ہیں, اور خدمت خلق کے دوسرے کاموں میں لگائے ہوئے ہیں,
इन कामों की वजह से उनको इतनी फुर्सत नहीं मिल सकती कि वो इधर उधर जाएं और रोज़ी कमाएं, रोज़ी तलाश करें, ख़ुद मेहनत मजदूरी करें, इतनी उन्हें फुर्सत नहीं मिलती। लेकिन वो होते हैं गरीब, उनके पास दौलत नहीं होती, लेकिन लोग उनके रहन सहन को देख के समझते हैं कि अरे ये तो बड़े मालदार हैं। यहसबुहुमुल जाहिलु अग्निया अमीन तअफ्फुफ, उनके सवाल न करने की वजह से और उनकी पाकदामनी की वजह से, उनकी पाकिजगी की वजह से न जानने वाले देख के ये समझते हैं कि भाई ये तो बड़े मालदार हैं, इनके पास खूब पैसा है। लायस अलूनन्ना सा इल्हाफा, वो लोगों से सवाल नहीं करते, शर्मिंदगी के मारे सवाल नहीं करते, अल्लाह से डर के सवाल नहीं करते। लोगों से सवाल करेंगे तो हमारी बेरुसवाई हो जाएगी, जिल्लत हो जाएगी, इस डर से वो लोग बचे हुए रहते हैं और जो मिला खा लेते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह के रब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जब तुम सदक़ात अदा करो, जब तुम ज़कात अदा करो, जब तुम कोई अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च कर रहे हो, तो ऐसे फ़ुक़रा का तुम ख़ास तौर पर ख्याल करना। ये शान, ये फ़ुक़रा की शान कुरान मजीद में क्यों बयान की गई, इन फ़ुक़रा को देने के लिए अल्लाह के नबी ने अलग से आयत क्यों उतारी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्यों उतारी ऐसी आयत? इसलिए उतारी कि इनकी शान ये थी और इनकी खासियत ये थी, सिफत ये थी कि ये हजरात अल्लाह के दिए पे राज़ी रहते थे, लोगों से सवाल नहीं करते, फाकों पे फाके गुजार लिया करते थे, लेकिन लोगों के सामने भीख नहीं मांगा करते थे। मेरे दोस्तों, भीख से बचना बहुत ज़रूरी। आज पेशावर सड़क पे ठहर कर, घरों पे पहुँच कर, दरवाज़ों पे पहुँच कर और न जाने फुटपाथों पे बैठ कर, मस्जिदों के सामने बैठ कर, मंदिरों के सामने बैठ कर और चौराहों पे, ट्रैफिक सिग्नलों पे और कहाँ कहाँ बैठ कर लोग मांग रहे हैं। इनमें से तो कुछ वो हैं जो पेशावर फ़कीर है। मेरे दोस्तों, याद रखिए, पेशावर फ़कीर को ज़कात देने की इजाज़त नहीं है। पेशावर फ़कीर जो मांगना ही जिसका पेशा हो, ऐसे आदमी को ज़कात नहीं दी जाएगी। उलमा ने मना किया है, रोका है कि ऐसे आदमी को ज़कात नहीं दी जाएगी, जो मुस्तहिक है उसको ज़कात दी जाएगी। लेकिन आज लोगों ने देख लिया कि भाई हमें सुबह से शाम तक काम करते हैं, हमें दौलत नहीं मिलती, बस चार हाथ फैला लो और हमें दौलत मिल जाती। लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये ज़िल्लत वाली दौलत है, ये इज़्ज़त वाली दौलत नहीं है, इसमें आदमी जलील और रुसवा हो जाता है। अल्लाह के सामने मांगो, वहाँ मांगने से ज़िल्लत नहीं होती, वहाँ मांगने से इज़्ज़त बढ़ती है। लोगों के सामने अगर मांगेंगे तो फिर वो जलील हो जाएगा, रुसवा हो जाएगा। ये तो फुटपाथ पे, चौराहों पे मांगने वाले लोग, लेकिन इससे हटकर भीख मांगने वाले और भी लोग हैं मुआशरे के अंदर। एक वो दूल्हा भी है जो लड़की वालों से भीख मांगता है, जहेज की शक्ल में, जोड़े की शक्ल में, दावत की शक्ल में, और चाहे वो दावत शादी से पहले की हो या शादी के बाद की हो या शादी के वक्त की हो, लड़के वाले मांगते हैं रस्म में और डिमांड करते हैं कि भाई हमारे लोग इतने आएंगे, 50 आदमी की दावत करनी पड़ेगी, 100 आदमी की दावत करनी पड़ेगी, 500 की करनी पड़ेगी, 1000 की करनी पड़ेगी। मेरे दोस्तों, ये मांगना भी भीख मांगने में शामिल, बल्कि ये तो और बुरा तरीका है कि जो आदमी अच्छा हट्टा कट्टा होते हुए, जिसके पास सब कुछ मौजूद है और वो लड़की वालों से भीख मांग रहा है, ऐसा भिखारी मेरे दोस्तों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में जलील है, मलऊन है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये भीख मांगने वाला जहन्नम के अंगारे जमा कर रहा है। क़यामत के दिन ऐसी हालत में वो उस पेश होगा कि उसके चेहरे पर गोश का टुकड़ा तक नहीं होगा, यानी जलील और रुसवा होकर वो पेश होगा। मेरे दोस्तों, ये है एक माशरे के अंदर भीख मांगने का एक तरीका। एक तो फुटपाथों पे मांगने का एक तरीका, घरों पे पहुंच के मांगने का एक तरीका, झूठ बोल के मांगने का एक तरीका, और ये एक दूसरा तरीका है कि जो दूल्हा दुल्हन वालों से, लड़की वालों से भीख मांगता है, जोड़े की रकम मांगता है, शेरवानी के पैसे मांगता है। अगर शेरवानी के पैसे ना दिए जाएं तो नाराज़ हो जाता है, शेरवानी मांग, क्या क्या, जूते तक मांगता है, चप्पल तक मांगता है, हद हो गई है भीख मांगने। और इससे हटकर कुछ दामाद भी होते हैं भीख मांगने वाले, शादी हो गई, शादी होने के बाद में भीख मांगते हैं अपने खुसर से, ससुराल वालों से,
अगर वो पैसे ना दें तो बीवी को तंग करते हैं, बीवी के जरिए घूम फिरा कर भीख मांगते हैं, पैसे मांगते हैं, लालच की निगाह रखते हैं और उम्मीद रखते हैं कि भाई वहाँ से आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा, और ख़ुद बैठ के बस खाते हैं, काम पे नहीं जाते, मेहनत मजदूरी नहीं करते और बैठ के खाने के मुफ्त रोटियाँ तोड़ने की उन्हें आदत हो गई। मेरे दोस्तों, ये शख्स भी भिखारी है जो दूसरों से मांगता है, ससुराल वालों से मांगता है। भाई मांग, ये भी मांगना बुरा है, ये भी मांगना जायज़ नहीं है, हराम है ये भी मांगना। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर तुम्हारे दिल में उम्मीद थी या तुमने सवाल किया या तुम्हारे दिल में ये ख्याल था कि सामने वाला मुझे दे देगा, तो फिर मेरे दोस्तों ऐसे वक्त लेना भी जायज़ नहीं। हाँ, अगर कोई बग़ैर मांगे, बग़ैर दिल में कोई तमा भी नहीं थी, कोई उम्मीद भी नहीं थी, ख्याल भी नहीं था, लेकिन ख़ुद से अगर कोई दे दे तो उसके लेने में कोई हर्ज नहीं है, ले सकते हैं। लेकिन पहले से उम्मीद लगा के बैठना, पहले से इंतज़ार करना या सवाल करना या ऐसी हरकतें करना जिससे सवाल करना समझ में आ जाए, मेरे दोस्तों ये बिल्कुल जायज़ नहीं, बिल्कुल जायज़ नहीं। और इसी तरीके से माशरे में मांगने वाले और भी बहुत से लोग हैं। कोई मस्जिद के नाम पे मांगता है, कोई मदरसे के नाम पे मांगता है, कोई गरीबों के नाम पे मांगता है। अगर वो मस्जिद के नाम पर, मदरसे के नाम पर, गरीबों के नाम पर, यतीमों के नाम पर सचमुच अगर मांग रहा है, वाकई वो मांगे हुए पैसे उन लोगों पे खर्च कर रहा है, तो ऐसे आदमी का मांगना बुरा नहीं। लेकिन अगर वो झूठ बोल रहा है, मस्जिद कहीं नहीं, झूठ बोल के चंदा मांग रहा है कि मस्जिद तामीर करनी है, फुलां करनी है, और सारा फेक निज़ाम, मेरे दोस्तों ये शख्स भी भिखारी है और वो हराम खा रहा है। एक तो वो सवाल कर रहा है और दूसरे झूठ बोल रहा है, और वो झूठ के लिए अल्लाह की मस्जिद को इस्तेमाल कर रहा है। एक नहीं, दो दो, तीन तीन, चार चार गुना इसके अंदर शामिल। ऐसा शख्स और ज़्यादा बुरा है जो मदरसों के झूठे और फेक मदरसों के नाम पे मांगते हैं और मांग के खाते हैं, ये और ज़्यादा बुरा है। और मेरे दोस्तों, हराम माल का असर सिर्फ अपने हद तक नहीं होता है, हराम माल का असर खुद पे भी होता है और ख़ुद की नस्ल पे भी होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम हलाल और तय्यिब और पाकीज़ा चीज़ें खाओगे तो उससे तुम्हारे दिल में नूरानियत आएगी, उससे तुम्हारे दिल में अच्छे जज्बे आएंगे, नेक जज्बे पैदा होंगे। और अगर कोई आदमी हराम खाता है, भीख मांग के खाता है, तो उससे नेक जज्बे की उम्मीद नहीं करना चाहिए, उसके अंदर बुरे जज्बे आ सकते हैं। आज देखिए, जो लोगों को लूट मार के खाते हैं, ठीक है, वक्ती तौर पे तो वो खुश व खुर्रम नज़र आते हैं, लेकिन उनकी ज़ाती ज़िंदगियों में अगर हम निगाह दौड़ाएंगे तो हमें मिल जाएगा कि कितने वो परेशान, उनकी बीवी नाफरमान, उनकी औलाद नाफरमान, वालिदैन की नाफरमानी में औलाद इतनी बढ़ जाती है कि वो हाथ तक उठा देते। ये सब क्यों होता है? कि ये हराम खाने का नतीजा है। तो भीख मांगना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मना किया है, भीख मांगने की इजाज़त नहीं, सवाल करने की इजाज़त नहीं। कोई आदमी घर पर मांगने के लिए आता है या आपसे किसी चौराहे पर सवाल कर रहा है, आप देखिए कि वाकई अगर वह मुस्तहिक है, वाकई ज़रूरतमंद है, तो फिर आप उसको ज़रूर दीजिए। अगर नहीं देते हैं तो कोई गुनाह नहीं। अगर कोई बंदा ऐसा है, माजूर है, हाथ पैर नहीं है उसके, अगर आप उसको देना चाहते हैं तो ज़रूर दे दीजिए। लेकिन ये भी एक पेशा बन गया है, ये भी एक तरीक़ा बन गया है कि लोगों को, ऐसे माजूरीन को लोग जमा करते हैं, जमा करके फिर इनका एक बड़ा होता है, और वो फिर वो बड़ा इनकी निगरानी करता है, इनसे भीख मंगवाता है, और फिर रात को ये सबसे पैसे वसूल कर लेता है और उन्हें 100-200 जो मजदूरी है उनको दे देता है, बाकी वो बड़ा खा लेता है। तो वो बड़ा असल भिखारी है जो इनके ज़रिए मांगने लगा रहा। लेकिन इनमें भी अगर कोई वाकई मजबूर आदमी, वाकई मुस्तहिक आदमी है, तो उनको ज़रूर देना चाहिए। लेकिन अगर दिल को इत्मीनान नहीं है तो उन्हें हरगिज़ मत दीजिए। लोगों पर आज जो व्हीलचेयर पे बैठ के ऑडियो लगाकर बहुत सी चीज़ें, एक फैशन बना हुआ है, एक पेशा बना हुआ है कि लोग मांग रहे हैं, भीख मांग रहे हैं कि अल्लाह के नाम पे दे दो, फुलां दे दो, ये गरीब है, बच्चे भूखे हैं, फुलां हैं, ये हैं। ये तकरीबन 90% इसके अंदर ऐसे लोग हैं जो झूठे हैं, सच्चे बिल्कुल नहीं। और मेरे दोस्तों, याद रखिए, सदका खैरात करने का जो हुक्म है वो हुक्म मालदार के लिए है। मालदार का काम यह है कि वो मुस्तहिक को ख़ुद तलाश करे, उसको हुक्म है।
अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं है पैसों की, ज़रूरत खुद मालदार को है कि उसका पैसा सही जगह लगे, सही जगह लगे, ये मालदार की जिम्मेदारी है। इसलिए वो तलाश करे, तफक्कुद करे कि भाई कौन मुस्तहिक है, कौन गरीब है, अपने रिश्तेदारों में देखे। आज कितने लोग हैं, बड़ी बड़ी दावतें करते हैं, खूब खिलाते हैं, लोगों में बांटते हैं, लेकिन कभी रिश्तेदारों पे नज़र नहीं जाती और देखते नहीं कि उनके उनका भांजा कितना गरीब है, उनका फलां भाई कितना गरीब है, भतीजे कितने गरीब हैं और उनके रिश्तेदारों में कितने गरीब पल रहे हैं, उन पर नज़र नहीं जाती, लेकिन दुनिया में बांट रहे हैं खूब। तो मालदार की खुद जिम्मेदारी है कि वो तलाश करे कि हमारा पैसा सही जगह लग रहा है या नहीं लग रहा है। और मसला याद रख लीजिए कि अगर किसी ने बग़ैर तलाश किए, बग़ैर छानबीन किए ज़कात की रकम दे दी और जहाँ दी ये पता चला कि वो शख्स मुस्तहिक नहीं था, तो उसकी ज़कात अदा नहीं होगी। और अगर छानबीन करने के बाद दी, तलाश करने के बाद दी, बाद में मालूम हुआ कि वो मुस्तहिक नहीं था, तो ज़कात अदा हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि उसने जो ज़िम्मेदारी थी वो निभाई, यानी उसने छानबीन की, तहकीक की, तहकीक करने के बाद उसने दी है। अब अगर वो नहीं था मुस्तहिक तो ठीक है, कोई बात नहीं, अल्लाह की तरफ से वो ज़कात कबूल हो जाएगी, अल्लाह उसको कबूल कर लेंगे। लेकिन बग़ैर तहकीक के अगर दे दी, बग़ैर छानबीन के अगर ज़कात दे दी और पता चला कि वो मुस्तहिक नहीं था, तो फिर मेरे दोस्तों वो ज़कात अदा नहीं होगी। इसलिए आजकल जो भीख मांगने का जो सिलसिला चला हुआ है, चाहे वो पेशावर तरीके से हो या जहेज की शक्ल में हो या जोड़े की शक्ल में हो या झूठ के ज़रिए मदरसे के नाम पर चंदा मांगना हो, झूठे जो हक जो सही हैं उनको ज़रूर देना चाहिए, जो सच्चे हैं, जो मस्जिद के लिए कर रहे हैं, जो मदरसे के लिए कर रहे हैं, यतीमों और गरीबों के लिए कर रहे हैं और वो सच्चे हैं, उन्हें ज़रूर दीजिए, उन पर खर्च कीजिए, सवाब मिलेगा। लेकिन अगर कोई झूठा है तो उसे मत दीजिए और साथ साथ में उसको रोकिए भी और उसको बताइए भी कि ये हराम है, ये गलत तरीक़ा है। तो ये सारे जो मांगने के तरीक़े, भीख मांगने के तरीक़े हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तालीम यही है कि इनसे रुका जाए और इनसे दूर रहा जाए। और करना क्या है? करना यह है कि ख़ुद अपनी मेहनत मजदूरी से, अपनी जिद्दोजहद और कोशिश से हलाल कमाई हासिल करो, हलाल कमाई के लिए निकलो और जो हो सकता है करो, कोशिश करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़ी हर एक की अपने ज़िम्मे ले ली है, अल्लाह किसी को भूखा नहीं रहे। हाँ, किसी को ज़्यादा मिलेगा, किसी को कम मिलेगा, ये अल्लाह की तरफ से है, लेकिन देना अल्लाह के ज़िम्मे है, तलाश करना बंदों का काम है। जानवर को भी अल्लाह खुद से हाथ से नहीं खिलाते, खुद अल्लाह जानवरों के लिए भी तलाश करने को का एक फैसला फरमाया, एक निज़ाम बनाया है। तो इंसानों को जिसको अकल दी गई है, जो जिसके लिए वही उतारी गई है, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए गवारा करेंगे? जानवर के लिए भीख मांगने को गवारा नहीं किया गया है, तो फिर इंसानों के लिए क्यों गवारा किया जा सकता है? इसलिए भीख मांगने से मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीम याद रखिए कि भीख मांगना किसी भी हाल में जायज़ नहीं। तीन सूरतों में मांग सकते हैं, किसी की जिम्मेदारी ली है और वह हलाल तरीक़ा है, हलाल तरीक़े से है, सही और सच्चाई की बुनियाद पर है, तो उस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए मांग सकते हैं, गरीबों की, मस्जिद की और इसी तरीके से दीनी मदरसे की या किसी और चीज़ की जिम्मेदारी या जिहाद वगैरह की जिम्मेदारी। दूसरी चीज़, किसी पे सैलाब आ गया, आफत समावी हो गई या नागहानी मुसीबत हो गई, कोई मुसीबत नाजिल हो गई जिसकी वजह से उसकी सारी दौलत और पूंजी बर्बाद हो गई, ख़त्म हो गई, तो वो आदमी सवाल कर सकता है, लेकिन उस वक्त तक जब तक के उसको, जब तक वो खुशहाल ना हो जाए, जब तक वो अपने पैर पे खड़े ना हो जाए, कुछ करने के काबिल ना हो जाए, उस वक्त तक वो सवाल कर सकता है। और तीसरा आदमी वो है जिसको तीन दिन फाके से गुजर जाए। आज के ज़माने में तीन दिन नहीं, कम से कम चलो एक दिन, दो दिन या तीन दिन गुजर जाए और यकीन है और उस पर महल्ले के लोग, कौम के लोग उस पर एतमाद जाहिर करें कि हाँ वाकई इसके पास फाका हुआ है, तब वो आदमी लोगों से मांग सकता है, सवाल कर सकता है। लेकिन वो आदमी भी उस वक़्त तक करेगा जब तक कि उसका फाका ख़त्म ना हो जाए और उसके लिए कुछ इंतज़ाम ना हो जाए, लेकिन वो भी मुस्तकिल नहीं मांग सकता। तो तीन आदमियों को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सवाल की इजाज़त दी, लेकिन ये भी साथ साथ फरमाया कि अगर ये भी सवाल न करे, अल्लाह से मांगे,
تو اللہ غفور، اللہ بہت بڑے غنی ہیں، اللہ رب العزت مغنی ہیں، اللہ رب العزت غنی ہیں، مالدار بھی ہیں، مالدار بھی کر دیتے ہیں، اور بے نیاز ہیں اللہ رب العزت، اور اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ تو جو ایسا آدمی اللہ سے مانگے گا، اللہ اس کے لیے ضرور راہیں کھولیں گے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، ایسی جگہ سے اسے روزی دیں گے کہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتا کہ کہاں سے اس کو روزی مل رہی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضور پاک علیہ الصلات والسلام کی تعلیمات پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور یہ جو میسج میڈیا کی طرف سے جو سیریز اور یہ جو سلسلہ چلایا جا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو نفع بخش بنائے، اور حضور پاک علیہ الصلات والسلام کی سیرت کو عام کرنے کی جو ایک کوشش ہے، اللہ تعالی اسے قبول فرمائے اور اسے بہترین بہترین اس کا اجر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔